Okay, so welcome back everyone for the second lecture. Good morning, children, and welcome back for your second lecture. Sarth, why have you raised your hand, beta? Lower your hand. Nobody is going to raise your hand. Okay, now, which is our second lecture? Kaun sa lecture hai abhi second wala? Who knows? Which lecture? Yes. Yes, my uncle, very good. It's our English lecture. Very nice. So now, children, please open your textbook. And now you have to open the page what teacher has taught you. Teacher ne jo aapko sikhaya tha, wo wala page open karo, mujhe batao. Teacher ne kya sikhaya tha last lecture mein. Chalo, fast, take out your book. Open the page. And now you are going to say me what I have taught you. मैंने क्या सिखाया था आपको लास्ट लेक्चर में. चलो चलो जल्दी ओपन करो बुक. किसी का भी बुक ओपन नहीं है. टीचर देख रही है यहाँ पे. आदिश इज स्लीपिंग. व्हाय आदिश फीलिंग स्लीपी? नोबडी इज गोइंग टू रेज योर हैंड. टीचर इज गोइंग टू आस्क. कोई भी रेज हैंड करेगा नहीं. टीचर इज गोइंग टू आस्क द क्वेश्चन. Now I want to see who knows the answer. What I have taught in the last lecture. And here I am going to unmute. Okay. So now I am going to unmute Shivansh. Wait a minute. Huh? शिवांश अनम्यूट करो बेटा. टीचर एक मिनट. ओके शिवांश, नाउ आप मुझे बताओगे कि टीचर ने लास्ट इंग्लिश लेक्चर में क्या सिखाया था. लास्ट इंग्लिश में हाँ क्या सिखाया था? दिस और दैट. वेरी गुड. दिस एंड दैट. ओके नाउ शिवांश मुझे ये बताओ हम दिस कभी यूज करते हैं. कब यूज करते हैं हम दिस? This. कब यूज करते हैं हम? जब हम लोग पास में रहते हैं और एरोप्लेन हमारे पास में रहता है तब. वेरी गुड. हम दिस यूज करते हैं. वेरी नाइस शिवांश. और दैट कब यूज करते हैं हम? जब दैट से जब बहुत रहता है. वाओ वेरी गुड शिवांश. आपने तो बहुत अच्छे तरीके से मुझे बताया. यस चिल्ड्रन वेरी गुड. सो शिवांश सेड व्हेन एनीथिंग पर्सन कोई भी ऑब्जेक्ट जब हमारे पास होता है इट इज नियर वी से दिस एंड व्हेन एनी पर्सन एनी ऑब्जेक्ट इट इज फार दूर होता है तो हम क्या कहते हैं? That very good Shivansh. Very nice. Now you can mute yourself, bacha. Very good. बहुत अच्छे से आपने मुझे answer किया. Very good. Welcome, bacha. Okay. So now we use this when the thing is near. We use that when the thing is far. But जो object है वो how many होना चाहिए? Singular होना चाहिए या plural होना चाहिए? ये मुझे कौन बताएगा? The object should be singular or plural when we use this and that. Yes, Aman? The object should be singular or plural, Aman? अभी जब हम this use करते हैं कोई भी person object कितना होना चाहिए? Stop eating first. Stop eating, बेटा. हाँ good. चलो finish करो मुंह का finish करो और मुझे answer दो. Okay. Good boy. अच्छा अभी मुझे अमन ये बताओ हम लोग दिस यूज करते हैं व्हेन एनी ऑब्जेक्ट इज नियर. ठीक है हमारे पास होता है बट कितना होना चाहिए? सिंगुलर होना चाहिए या प्लूरल होना चाहिए? वन सिंगुलर. वेरी गुड वेरी नाइस. एंड व्हेन वी से दैट फार तो वहां पे भी ऑब्जेक्ट कितना होना चाहिए? वन होना चाहिए कि मैनी? वन. वन. वेरी गुड अमन. वेरी नाइस वेरी गुड. चलो नाउ यू कैन म्यूट योरसेल्फ. वेरी गुड. सो चिल्ड्रेन ऑलवेज रिमेम्बर. अभी आप म्यूट कर सकते हो बेटा. बहुत अच्छे से आपने आंसर दिया. वेरी गुड. नाउ यू कैन म्यूट योरसेल्फ. ओके
So children, always remember, when any object is only one in number, कभी भी ये याद रखना है कि कोई भी object one number में होता है, and if it is near to me, मेरे पास है, so I am going to say this. And if any object, person, place, animal, anything, when it is one in number and it is far, हमसे दूर है, so what we are going to say? That. Yes, we are going to say that. Very good. So you have to remember it. Now nobody is going to raise your hand. Here I am going to unmute. Konish. Konish, unmute yourself, beta. Yes, teacher. Yes, very good. Now, Konish, now, sun. Sun is near or far? Far. Upar. So, what are you going to use? Upar hota hai, bahut dur hota hai. To aap kya use karoge, this year, that? That. That, very good. आप बोलोगे that is the sun. और sun कितना होता है? Sun कितना होता है? एक. One होता है. Very good. Moon, moon, moon. Singular. Teacher पर near. One होता है. Very good. It is near or far? Moon is near or far? Far. Far. So what are you going to use? आप क्या use करोगे? I use करूँगा that का this. That. That, very good. अभी वो fan आपको दिखाई दे रहा है आपके head के ऊपर. हाँ, the fan. वो near है या far है बेटा? Fan near है या far है? Far. Far. So what are you going to say? आप कैसे बोलोगे उसको? मुझे sentence में बताओ कैसे बोलोगे? That. That. That is a fan. Very good, Konish. Very nice. Now, what is you having in your hand? आपके हाथ में क्या? आपके पास क्या है? मुझे बताओ. Book. जरूरत है. मुझे book उठा के दिखाओ. Book दिखाओ मुझे. Now, the book is near or far? मुझे ये बताओ. Book near है या far है? Near. Near है. तो आप मुझे अभी sentence में बताओ कैसे बोलोगे? How are you going to say? Frame a sentence. This is the book. बोलो बोलो. Very good, Konish. Very nice. Very good. Very nice, bacha. Very good. Welcome. Now you can mute yourself. So children, in the same way, you all have to frame the sentence. Okay? You have to look at the object. Smiral, unmute yourself, beta. What happened? Aapne raise hand kyun kiya hai, beta? Aapne raise hand kyun kiya, bacha? Hello? Hello? Loudly, say loudly. Teacher, जो तुम्हें homework दिया था ना, वो मैंने कर लिया है. Very good. Teacher, आपका homework बाद में check करेंगे, हाँ? Very good girl. और अभी raise hand मत करो बच्चा, ठीक है? Teacher आपको unmute करेंगे, जब आपका question पूछना होगा ना, teacher आपको unmute करेंगे, ठीक है? Okay. So children, आपने देखा हमें सेंटेंस कैसे फ्रेम किया. यू हैव टू फ्रेम द सेंटेंस इन द सेम वे. व्हेन एनी ऑब्जेक्ट इज फार एंड इट इज ओनली वन इन नंबर, यू आर गोइंग टू से दैट. एंड एनी ऑब्जेक्ट विच इज नियर एंड वन इन नंबर, यू आर गोइंग टू से दिस. यस, वेरी गुड, वेरी नाइस. सो इन दिस वे वी आर गोइंग टू रिवाइज. Now Shreya, unmute yourself. और अभी श्रेया मुझे आप एक सेंटेंस बना के दिखाओगी मुझे दिस के लिए. ठीक हो श्रेया, अनम्यूट करो. अभी मुझे दिस दिस के लिए एक सेंटेंस बताओ. चलो चलो एक सेंटेंस बताओ मुझे. आपके पास क्या है? आप मुझे एक सेंटेंस बना के बताओ दिस के लिए. चलो चलो देखो कॉनिश ने कैसे सेंटेंस बनाया अभी फटाफट. वैसे आप भी एक सेंटेंस बताओ मुझे. यस चिल्ड्रेन, एवरीवन, हाँ, ऑल हैव टू ट्राई. चलो नाउ ट्राई टू मेक अ सेंटेंस एवरीवन विद दिस. दिस हम कब यूज करते हैं? जब कोई चीज हमारे नियर होता है, पास होता है.
चलो मुझे एक ऑब्जेक्ट शो करो. व्हाट इज नियर टू यू, कौन सा ऑब्जेक्ट आपके नियर है आप मुझे शो करोगी. हाँ क्या है वो, व्हाट इज दैट, पेंसिल. सो हाउ यू आर गोइंग टू मेक अ सेंटेंस, आप सेंटेंस कैसे बनाओगी अभी मुझे बताओ. अभी वो पेंसिल नियर है ना आपके पास है, तो आप मुझे सेंटेंस बना के बताओ कैसे सेंटेंस बनाओगी आप. चलो चलो दिस यूज करके सेंटेंस बनाओ. ट्राई बेटा श्रेया, कैसे बोलेंगे हम. आपका कैमरा कितना शेक हो रहा है बेटा. सेंटेंस कैसे बनाओगी, नहीं आता है कैसे बनेगा सेंटेंस. चलो बोलो दिस इज ए पेंसिल, कैसे बनाओगे. यस वेरी गुड. चलो अभी मुझे एक और एक ऑब्जेक्ट बताओ जो आपके पास है. आपके पास क्या है बताओ मुझे, व्हाट इज नियर टू यू. हाँ नाउ मेक अ सेंटेंस, फ्रेम अ सेंटेंस. चलो कम ऑन नाउ, हाउ यू आर गोइंग टू से. चलो ट्राई, अभी टीचर ने एक बताया आपको, आप एक अभी आप बताओ मुझे. यस अनन्या, चलो अभी अनन्या इज अनम्यूट करो अनन्या और मुझे बताओ आपके हाथ में क्या है. लाउडली, हाँ क्या है वो, व्हाट इज दैट. कंपास बॉक्स. तो कंपास बॉक्स इज नियर और फार. नियर. चलो अभी आप कौन सा सेंटेंस बनाओगे बताओ मुझे, कैसे बनाओगे सेंटेंस. This is a compass box. Very good. This is a compass box. Very nice, Ananya. Now you can mute yourself. Okay. Now next I'm going to unmute. कोई भी raise hand नहीं करेगा. Teacher आपको नहीं पूछेंगे अगर आपने raise hand किया तो. Abhijit Sawant, unmute yourself. Now Abhijit Sawant. You are going to say me what is far. आपसे far कौन सा object आपको दिखाई दे रहा है मुझे बताओ. अभिजीत सावंत आपने unmute नहीं किया, unmute करो और मुझे बताओ आपको कौन सा object far दिखाई दे रहा है. Fan. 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 और दूसरा बताओ और क्या far है, और क्या है देखो आपसे दूर क्या दिखाई दे रहा है आपको. हाँ टीवी. टीवी, ओके. अ टीवी इज फार. तो आप मुझे सेंटेंस बना के बताओ कैसे बोलोगे आप. फार है ना, हाँ दैट यूज करोगे. तो अभी सेंटेंस बनाओ, आप सेंटेंस कैसे बनाओगे. दैट इज वेरी गुड. फैन है, आपने तो टीवी बोला मुझे, आपने तो टीवी बताया, तो आप कैसे बोलोगे. दैट इज ए टीवी. टीवी, यस दैट इज ए टीवी. वेरी गुड अभिजीत, और बिल्कुल भी डरना नहीं है. नाउ व्हाट इज नियर, आपके नियर कौन है, आपके बाजू में कौन है, नियर कौन है, क्या क्या है बताओ मुझे. पेंसिल. और क्या है नियर. इरेजर. इरेजर. और विंडो. विंडो आपके एकदम बाजू में है विंडो. यस. हाँ तो अभी आप मुझे बताओ कैसे सेंटेंस बनाओगे. दिस. नहीं मम्मा हेल्प नहीं करेंगे, आप मुझे खुद बताओ. नियर है ना, तो आप क्या यूज करोगे. दिस या दैट क्या यूज करोगे. नियर है ना, मम्मा बिल्कुल भी हेल्प नहीं करेंगे आपको. आप बताओ. दिस. अभी नियर. दिस. अभी आप सेंटेंस खुद बनाओगे, मम्मा हेल्प नहीं करेंगे आपको. आप बताओ मुझे सेंटेंस बनाओ. दिस इज विंडो. दिस इज ए विंडो. वेरी गुड अभिजीत, वेरी नाइस. ऐसे ही आपको ट्राई करना है, ओके. खुद से बनाना है आपको सेंटेंस. वेरी गुड, वेरी नाइस. नाउ यू कैन म्यूट योरसेल्फ.
ओके आयुष तिवारी अनम्यूट योरसेल्फ। ओके नो प्रॉब्लम आयुष तिवारी। हाँ चलो आप मुझे एक सेंटेंस बना के बताओ आपके पास क्या है। क्यूब। हाँ क्यूब। शो मी शो मी शो दिखाओ मुझे क्या है आपके पास। आपके भैया को बोलो बिल्कुल भी हेल्प नहीं करना है। आप मुझे बताओगे क्या है आपके पास दिखाओ मुझे। व्हाट इज इन योर हैंड शो मी ना। आपके पास आपके नियर में क्या क्या है मुझे नहीं समझ में आया बेटा। क्यूब व्हाइट रेड टीवी। टीवी सब आपके पास ही है। आप एकदम बाजू में बैठे हो टीवी के। नहीं हाँ तो टीवी फार है ना तो टीवी इज फार तो आप क्या बोलोगे उसको दिस बोलेंगे या दैट बोलेंगे। फार है तो आप क्या बोलोगे दैट या दिस। टीवी। नहीं नहीं आप जब टीवी दिखाओगे तो आप कैसे बोलोगे दिस इज अ टीवी या दैट इज अ टीवी क्या बोलोगे आप। टीवी तो आपके फार है टीवी तो बहुत दूर है तो आप दिस कैसे बोलोगे। दैट बोलना है क्या कहना है दैट। यस अभी विंडो विंडो आपके पीछे है तो विंडो आपके बाजू में है या दूर है बताओ मुझे। बाजू में। हाँ तो आप उसको क्या बोलोगे दिस बोलोगे या दैट बोलोगे। दिस दिस यस वेरी गुड वेरी नाइस। नाउ यू कैन म्यूट योरसेल्फ टीचर। यस ओके नाउ चिल्ड्रन लेट अस रिवाइज दिस एंड दैट। यस सानवी अनम्यूट योरसेल्फ। सानवी दिस इज एन एप्पल। This is an apple. Very good. आपने N क्यों लगाया बेटा उसको आपने an and क्यों लगाया। Vowel से start होता है। Wow, very good. Because it starts with an vowel. Very nice. Very good. चलो now make one more sentence for that. Make a sentence for that. Lemon. That is a lemon. Lemon तो आपके near है फिर आपने that कैसे बोला। लेमन तो नहीं आ रहे। चलो आपके सराउंडिंग में आपको क्या दिखाई दे रहा है जो बहुत फार है बताओ मुझे। आपके सराउंडिंग में जो फार है देखो व्हाट इज फार इन योर सराउंडिंग। देखो ना आपके आसपास में क्या फार है और क्या है। विंडो। विंडो विंडो इज नियर और फार। फार फार। सो हाउ यू आर गोइंग टू शो मी कैसे बोलोगे आप। That is window. Very good. That is a window. Very nice, Tanvi. Very good. Now you can mute yourself. So children, in the same way, welcome, bacha. In the same way, everyone have to frame the sentences. You have to look at the object, whether it is near or far, and then you have to say it is this or that. Okay, chalo. Now here I'm going to share today's document and let us revise. Okay. Nobody is going to raise your hand. Please lower your hand. Hands down कर लो. Teacher पूछेंगे, unmute करेंगे, सबको chance मिलेगा, okay? And very nice children. आप लोग बहुत अच्छे से answer दे रहे हो. आप लोगों को sentence frame करना भी आ गया. Very good. Very nice children. Very good. And daily you all have to practice reading. Teacher ने बोला है ना daily reading practice करना है. So daily you all have to practice. Reading, okay. Chalo, now let's start. Let us revise this and that, okay. So now let us revise this and that. So where do we use this? Hum this kabhi use karte hain? It is used to show something singular. Singular number mein hona chahiye na, one number and near to us. Jab koi cheez hamare paas hota hai, near hota hai. And only one होता है तब हम क्या use करते हैं what do we use this and when anything that is far place thing person that is far
from us and only one in number, only one hona chahiye. So what do we use? That, T-H-A-T, that, okay? Chalo, now let us see. Yes, now who is going to come and read here? I am going to unmute. Sonam? Sonam is not there. Okay, next I'm going to unmute Rudra Bhagat. Unmute yourself, Rudra. Teacher. Chalo, now you have to read. Look at the picture. Look at the arrow. Near hai ya far hai? Aap mujhe bataoge aur aap sentence read karoge. Theek hai? Chalo. Tangi near hai ka far hai? Umbrella. Near. Far. Far. Umbrella is far. And how many umbrella you can see? How many umbrella is there? That. Kitna umbrella hai beta wahan pe? Nahin, umbrella kitna hai? Ye batao mujhe. One. One hai, two hai, three hai. Kitna umbrella hai? One. Only one umbrella. Yes. And the umbrella is far. So what we are going to say? Hum kaisa likhenge wahan pe? This teacher is an umbrella. That is A है कि N क्या आएगा मुझे बताओ पहला A आएगा कि N आएगा N क्यों N क्यों आएगा A N N क्यों आएगा oval है किधर वो oval है A U oval है umbrella का जो first letter है वो क्या है oval so we are going to write A N N That is an umbrella. Very good. Now look at this ball. Read this is a ball. Okay. क्यों this हमने this क्यों लिखा वहाँ पे बेटा? That क्यों नहीं लिखा? Near. Ball is near. Or how many balls? Kitna balls hai? One ball hai. Yes. So, hum kya bolenge wahan pe? This is a ball. Very good, Rudra. Now, you can mute yourself. Very nice. Thank you. Welcome, bacha. Anshita Jagtap, unmute yourself. Yes. Now, Anshita. Chalo. Now, look at the next picture. कौन है नेक्स्ट पिक्चर में गर्ल अंशिता गर्ल नाउ हाउ मेनी गर्ल्स कितने गर्ल्स हैं वहां पे बेटा वन अभी वो गर्ल किधर है नियर है या फार है बताओ देखो देखो एरो देखो नियर है या फार है फार सो हम क्या यूज करेंगे बेटा जब कोई फार होता है तो हम क्या यूज करते हैं व्हाट डू वी यूज That. Chalo, read the sentence. T-H-A-T. That. Ha. Now. I-S kya hota hai beta? I-S is. Very good. A. G. Girl. Girl. Very good. That is a girl. Very nice, Anshita. Now look at this. Ha. Plank.
प्लांट क्या है ये प्लांट नहीं देखो वहां पे क्या है सीसो है स्लाइड है तो हम कहां पे देखते हैं स्लाइड एंड सीसो आर्क आर्क सी द स्पेलिंग ये क्या है स्पेलिंग रीड करो P-A-R-K हाँ पी ए आर के क्या होता है पार्क सो नाउ ये पार्क किधर है नियर है या फार है देखो एरो है वहां पे नाइन नो यू कैन सी द एरो नो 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 ओके आपको एरो नहीं दिखाई दे रहा है ठीक है तो नाउ अभी उसको कैसे पढ़ोगे आप रीड द सेंटेंस पी एच आर एस डी पी एच आई बी एच आई दिस दिस एस आई एच आई एस इज इज A A P A R K P A R K Park Very good this is a park very good Sanskruti are sorry very good Anchita now you can mute yourself good girl okay now next I'm going to unmute Antra Maske. Antra, chalo read the next question. Sorry, read the next sentence. Ayush Tiwari, please don't raise your hand. Antra, unmute nahi kiya beta apne. Antra Maske, unmute yourself. Okay, if Antra is not going to give the answer, not going to come. I am going to unmute the next student that is Arohi. Arohi, unmute karo beta. Yes. Yes. Chalo. Now look at the picture. Ye kaun sa picture hai? Car. Car. How many cars? How many cars are there? Kitne cars hai wahan pe? Kitni car hai vichatar? One. Now the car is near or far? किधर है बताओ मुझे car near है या far है? दवाई के लांबी. Lam. Far. Say in English. Far. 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 So what are we going to use? अगर far है तो हम क्या use करेंगे बेटा वहाँ पे? That. That. क्या use करेंगे? That. That. चलो अभी ये सेंटेंस रीड करके दिखाओ मुझे ये सेंटेंस हाँ रीड करो टी एच ए टी आई एस ई ए पहले ये बताओ मुझे आरोही एक मिनट टी एच ए टी क्या होता है टी एच ए टी क्या बोलते बोलती ना तू हे सेंटेंस आताच बोलून दाखवलं ना मला मग काय लांब असल्यावर ये क्या है बेटा टी एच ए टी इसको क्या बोलते हैं हम टी दैट क्या होता है दैट हाँ वेरी गुड दैट चलो अभी सेंटेंस रीड करो आई एस इज दैट आई एस इज ए कार हाँ Very good. That is a car. Very good, Arohi. Very nice. Okay. Good girl. Okay. Now you can mute yourself. Very nice. Okay, children. Now coming to the next. Very good. Yes. Now you can. Ruka, ruka. Nahi. Don't shout. I have to take the lecture. Okay. Now coming to the next. Yes. Now here you have to match the picture to its correct. सेंटेंस यहाँ पे ना सेंटेंसेस दिए हैं टीचर ने यहाँ पे सेंटेंसेस लिखा है एंड यहाँ पे कुछ पिक्चर्स है पिक्चर्स क्या है ऊपर नीचे तो आपको क्या करना है सेंटेंस रीड करना है
और उसका करेक्ट पिक्चर को आपको मैच करना है. ओके सो हियर आई एम गोइंग टू अनम्यूट. लेट मी सी हु इज गोइंग टू रीड द सेंटेंस एंड मैच इट. सो नाउ नेक्स्ट आई एम गोइंग टू अनम्यूट Ruthen Dolsi. आर यू प्रेजेंट? ओके टुडे Ruthen Dolsi इज नॉट प्रेजेंट. फर्स्ट आई एम गोइंग टू अनम्यूट ईशान बागवे. ईशान बागवे आर यू देयर? ओके ईशान बागवे इज ऑल्सो नॉट देयर. सो नेक्स्ट आई एम गोइंग टू अनम्यूट स्पर्श. स्पर्श दिवेकर अनम्यूट योर सेल्फ. स्पर्श यस स्पर्श अनम्यूट नहीं किया आपने. अनम्यूट करो. व्हेन टीचर इज गोइंग टू कॉल योर नेम ना आपको प्लेस पे होना चाहिए. कोई भी प्लेस के बाहर इधर उधर नहीं घूमेगा. यस स्पर्श. यस टीचर. यस चलो नाउ रीड द फर्स्ट सेंटेंस. दिस इज अ ऑरेंज. ऑरेंज ओके दिस इज एन ऑरेंज. सो वेयर कैन यू सी ऑरेंज? आपको ऑरेंज कहाँ पे दिखाई दे रहा है? चलो आपको मैंने पेन दिया है. आप मुझे हाँ चलो आप मुझे मैच पेन दिया है टीचर ने. आप मुझे मैच करके बताओ. ओनली स्पर्श इज गोइंग टू मैच. हाँ चलो दिस इज एन ऑरेंज. आप मुझे ऑरेंज मैच करके दिखाओ. स्टॉप स्क्रिबलिंग. हाँ अर्णव पाल. ओनली स्पर्श इज गोइंग टू मैच. सार्थ हाथ नीचे करो. सबका नेम आता है स्क्रीन पे. यस वेरी गुड. दिस इज एन ऑरेंज. वेरी नाइस. सो दिस इज द सेंटेंस एंड दिस इज द पिक्चर. नाउ स्पर्श रीड द सेकेंड वन. दिस इज अ कार. क्या है क्या है? रीड करो. स्पेलिंग रीड करो. That is a car. क्या लिखा है पढ़ो. कार. कार है. टीचर को भी पता है बट ये दिस है. ये दिस लिखा है देखो. नो. देन क्या लिखा है? हाँ that is a car. चलो now you have to match. चलो match. Match the correct picture. That is the car. Match the color. Correct picture. Very good, Sparsh. Very nice. Okay. And this is a star for you. Now you can mute yourself. Now next I'm going to unmute. Smiral. Smiral, unmute yourself. Teacher. Yes. Chalo, now read the next sentence. Car. ये वाला रीड करो. थर्ड वाला. पिग. हाँ सिर्फ पिग है. पूरा सेंटेंस रीड करो बेटा. रीड द होल सेंटेंस. टी एच आई एस. अभिजीत हैंड डाउन. हाँ क्या है बेटा? टी एच आई एस. PHIS क्या होता है? This क्या होता है? This. हाँ चलो now read this. अभिजीत hands down. Pig. आपको स्क्रीन नहीं दिखाई दे रहा बेटा. हाँ this. चलो रीड करो अभी. This is a pig. Now you have to match the correct pictures, Miral. Chalo, correct picture match karo. Yes, very good. Now last one. Read the last one. Read the last sentence. P-S-O-O-P-A-T-O. Car. That is a car. Car है देखो नीचे वाला. No. C-H-A-I-R. क्या होता है? C-H-A-I-R.
चेयर, क्या होता है चेयर। चलो अभी मैच करो, करेक्ट टीचर मैच करो। किधर है चेयर, कहाँ पे है? दैट इज अ चेयर, वेयर इज द करेक्ट टीचर? Yes, very good, very good. And this is a big star for you. Very nice. Okay, now you can mute yourself. Okay, now coming to the next. Chalo, very good. Now you can mute yourself, beta. Yes. Now here you have to look at the picture and color the correct star. आपको क्या करना है? ये picture देखना है आपको, ठीक है? अब ये पिक्चर नियर है या फार है? ओके, एंड देन यू हैव टू रीड द सेंटेंस। आपको ये सेंटेंस रीड करना है। अभी कौन सा करेक्ट सेंटेंस है? आपको क्या करना है, वो सेंटेंस में जो स्टार दिया है ना यहाँ पे, वो स्टार के यहाँ पे कलर करना है। ओके, इन दिस वे। सो नाउ हियर आई एम गोइंग टू अनम्यूट। लेट मी सी हु इज गोइंग टू कम एंड रीड द सेंटेंस नाउ। Ronil Sinchinde, unmute yourself, Ronil. Yes, teacher. Chalo, look at the first picture. First picture ko dekho. First picture. Kya hai first picture mein? Tomato. Tomato. Tomato hai beta wo. Apple. Apple hai. Okay. Abhi ye finger dekha aapne? आपने फिंगर देखा, ये फिंगर नियर है या फार दिखा रहा है आपको? बताओ ये फिंगर क्या दिखा रहा है आपको? एप्पल नियर है या फार? नियर है। ओके, अभी ये सेंटेंस रीड करना है आपको। आपको दोनों सेंटेंस रीड करना है। तो फर्स्ट वाला सेंटेंस क्या है, रीड करो। An apple. Yes, this is an apple. अभी second वाला sentence read करो। Teacher, I see an apple. Okay, that is an apple. अभी आपने देखा ये picture near है। Okay, तो हम कौन सा sentence correct है बेटा यहाँ पे? कौन सा वाला sentence correct है, first या second? So बोलता। हाँ बोलना this. This. चलो अभी मैंने आपको पेन शेयर किया, आप वो स्टार के अंदर कलर करो। सेंटेंस के सामने जो स्टार दिया है ना, वो स्टार में आप कलर करोगे। चलो कोई भी कलर सिलेक्ट करो और कलर कलर करो। स्टार आपको स्टार के अंदर कलर करना है बेटा। हाँ, वेरी गुड, वेरी नाइस रोनिल, वेरी गुड। ओके, नाउ यू कैन म्यूट योरसेल्फ। वेरी गुड रोनिल। थैंक यू टीचर। वेलकम बेटा। नेक्स्ट अभीर कामले, अनम्यूट योरसेल्फ। अभीर, रीड द सेकंड वन, लुक एट द पिक्चर। सेकंड वाला पिक्चर देखो। परी हाथ नीचे करो, आरोही हैंड्स डाउन। नहीं नहीं नहीं, पहले पिक्चर देखो बेटा, पिक्चर देखो आप। लुक एट द पिक्चर फर्स्ट। मून। पिक्चर में क्या दिया है? मून दिया है। क्या मून दिया है? अच्छा, अभी फिंगर देखो, नियर है या फार है फिंगर? क्या दिखा रहा है फिंगर? फार। फार दिखा रहा है। वेरी गुड। ओके, नाउ यू हैव टू रीड द सेंटेंस। ओके, चलो रीड द फर्स्ट सेंटेंस। नदी, एच आई एस, नदी, आई एस ई ओ एम डबल ओ एन, मून। हाँ, दिस इज ए मून। अभी सेकंड वाला रीड करो। टी T-H-A-T-I-S-E-O-M-O-N
The M double O N moon. Okay, अभी कौन सा वाला sentence correct है? First one या second one? क्या आएगा? First. This is a moon. आपने तो बोला moon far है, तो हम क्या use करेंगे? कौन सा sentence correct है? Not again. चलो अभी star को color करो. जो correct है वो sentence के सामने star है उसको color करो. Yes, very good, very nice, Abir, very good. Okay, now you can mute yourself. Nobody is going to scribble on the screen, huh? Okay. Now you can mute yourself. Now next I'm going to unmute. Next student. Riya and Sia. Unmute yourself, Riya and Sia. Now Riya, look at this picture, Riya. Yes, teacher. कौन है? ये picture में कौन है? कौन है picture में बेटा? Baby. Baby. अभी वो finger देखो near है या far है finger? Near. Near है. Very good. चलो अभी आपको sentence read करना है. First वाला sentence read करो. First. This is a baby. This is a baby. And second one. That is a baby. Okay, so now which sentence is correct? अभी मुझे बताओ कौन सा sentence correct है यहाँ पे picture देख के बताओ कौन सा sentence correct? Baby किधर है near है या far है मुझे बताओ. Baby near है ना तो हम लोग कौन सा sentence को correct करेंगे बेटा first one या second one? First one. चलो star के अंदर color करो अभी. जो सेंटेंस करेक्ट है वो स्टार के अंदर कलर करो. फर्स्ट स्टार. यस नाउ सिया लुक एट द सेकंड पिक्चर. सिया एरोप्लेन. एरोप्लेन. सो वेयर इज द एरोप्लेन? नियर और फार? फार. Far. Now read the sentence. This is yellow. चलो read करो. This is yellow and pink. हाँ, this is. This is an elephant. Very good. Now read the second sentence. That. Okay, अभी correct sentence कौन सा है? First की second कौन सा sentence correct है? First वाला. Aeroplane near है कि far है? Second. तो color करो. चलो star में color करो. कौन सा color? कोई भी कलर, एनी कलर. यस वेरी गुड. वेलकम एंड दिस इज अ बिग स्टार फॉर ऑल माय चिल्ड्रेन. वेरी गुड, वेरी नाइस चिल्ड्रेन. Okay, now mute yourself, Riya and Sia. Welcome, bacha. Now you can mute yourself. Chalo, mute karo. And now coming to the next. Yes, let us see what is next. Yes, look at the arrow and the picture and color the correct circle. अभी आपको क्या करना है? ये picture देखना है. आपको दोनों एरो देखना है. कौन सा एरो नियर है, कौन सा एरो फार है. नियर मतलब शॉर्ट, छोटा एरो. एंड फार मींस लॉन्ग एरो.
then you have to select the correct word and color the circle. Okay, agar near hai to hum kya karenge, this ko color karenge, far hai to hum that ko karenge. Now here I am going to unmute Apurva Jadhav, unmute yourself. Chalo, look at the first picture. Rabbit. Rabbit. Abhi ye arrow dekho. Long arrow hai ya short arrow hai? Short. To near hai ya far hai rabbit? Near. Near. To hum kisko color karenge? This ko ya that ko? This. चलो कलर करो दिस को, सर्कल में कलर करो. फास्ट फास्ट. यस, नाउ लुक एट द टेबल सेकंड पिक्चर. अभी मुझे बताओ ये एरो लॉन्ग है या शॉर्ट है? लॉन्ग. तो क्या कलर करोगे आप, दिस या दैट? चलो जल्दी कलर करके बताओ मुझे. यस, वेरी गुड अपूर्वा, वेरी नाइस, वेरी नाइस बच्चा. एंड दिस इज अ बिग स्टार फॉर यू. वेरी गुड. नाउ यू कैन म्यूट योरसेल्फ. ओके. Now children, this question is for everyone. First listen the question. आपको पहले question read सुनना है. चलो आप unmute करो बेटा. Mute करो अपूर्वा. Okay. Now children, see look. Read the word given in the circle. ये circle में कौन सा word दिया है? That. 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 अभी आपको क्या करना है? कौन सा picture? हम लोग डैट कब यूज करते हैं? जब कोई चीज फार होता है. तो अभी आपको मैच करना है. यस, yes. कौन सा पिक्चर फार है उसको डैट के साथ में मैच करना है, लाइन ड्रॉ करना है आपको. चलो बताओ मुझे कौन सा ऑब्जेक्ट फार है, आप लाइन ड्रॉ करके बताओ मुझे. यस, yes, जिराफ. एंड वेरी गुड सानवी. एंड वेरी गुड इग्लू. वेरी नाइस. जिराफ एंड इग्लू इज फार. सो वी आर गोइंग टू यूज That. चलो वेरी नाइस, वेरी गुड चिल्ड्रन. यू हैव टू जस्ट मेक अ लाइन, स्क्रिबल नहीं करना है. यू हैव टू जस्ट मैच इट. ओनली जिराफ एंड इग्लू. वेरी गुड चिल्ड्रन, वेरी नाइस. टेबल नहीं आएगा, रैबिट भी नहीं आएगा, बनाना भी नहीं आएगा. यस, जिराफ एंड इग्लू. वेरी गुड चिल्ड्रन, वेरी नाइस, स्मार्ट चिल्ड्रन. ओके, नाउ स्टॉप एवरी वन. Yes. So giraffe and igloo is far. So we are going to say that is an igloo and that is a giraffe. Okay. Very good children. And this is a big star for everyone. Very nice. Okay. Now coming to the next. And this is your today's homework. What is your homework? In your activity part 2 book, page number 9. You have to complete which page? Page number 9 in your activity part 2 book. Just take a screenshot fast fast fast. Sab log screenshot le lo. Now thank you everyone. Yes.